वल्लदीन कफरू बि आयातिल्लाहि वलिकाइहि उलाइक यईसू मिर रहमति व उलाइक लहुम अज़ाबुन अलीम देखें भाई दुनिया जो है दुनिया के अंदर अल्लाह की रहमत से हर शख्स मुस्तफीद हो रहा है चाहे उसका ताल्लुक इस्लाम से है या कुफर से वसीअत व रहमती कुल्ला शई अल्लाह की जो रहमत है वो हर चीज़ को घेरे हुए है रहमती वसीयत कुल्ला वसीयतुल्लाशन अल्लाह की जो रहमत है वो हर चीज़ के ऊपर है लिहाजा दुनिया के अंदर चाहे वो काफिर है चाहे मुनाफिक है या ईमान वाला है सब अल्लाह की रहमत से फ़ायदा उठा रहे हैं सब को अल्लाह दे रहे हैं सब खा रहे हैं सब आसाइशों में ज़िंदियाँ गुजार रहे हैं ठीक है लेकिन ये मामला है दुनिया तक आख़रत की रहमत अल्लाह ने सिर्फ़ ईमान वालों के लिए ख़ास कर दी ठीक है यहाँ इसी चीज़ को अल्लाह ज़िक्र कर रहे हैं वल्दी कफ़रुब आयात वल्हीलाई का रहमती जो लोग मेरी आयात के साथ इनकार करते हैं और मेरी मुलाकात का इनकार करते हैं फिर समझ लें कि ये लोग मेरी रहमत से मायूस हो गए व लहुम अज़ाबुन अलीम और अल्लाह ने इनके लिए दर्दनाक अज़ाब तैयार किया है फमाकान जवाब कौमी ही फ़ाजा मिनन्नारफ़ीदा का आयातिल पिछले सबक के अंदर आपने इब्राहिम इब्राहीम सलाम के वाक़े को पढ़ा था अल्लाह ने वहाँ उनकी आजमायश का जिक्र किया था अल्लाह के रसूल को तसली देने के लिए कि अल्लाह ये किब्राहीम सलातू सलाम ने जो मुश्किल बर्दाश्त की हैं वो बहुत बड़ी थी यानी उनके अपने घर वाले वो खुद बुत बनाकर बेचा करते थे तो उन्होंने तोहीद के लिए बड़ी मुश्किल बर्दाश्त की तो अल्लाह ने वहाँ पर इब्राहीम की बातों को जिक्र किया था कि उन्होंने अपनी कौम से कहा था कि इनता ला जिसको भी आप अल्लाह के अलावा पुकारते हैं यह आपके रजक के कोई मालिक नहीं है तो रजक तलाश करें अल्लाह से इबादत करें अल्लाह से फरियादें करें अल्लाह से तो फिर ये सारी बातें सुनकर जो कौम ने जवाब दिया अल्लाह ने वहाँ उसको यहाँ पर उसका जिक्र किया है कि कौम ने सारी बातें सुनकर उनकी बात को तस्लीम नहीं किया बल्कि क्या कहा हर रिकू इसको अब उनको मारने का सब का इत्फाक़ है यानी पूरी कौम जो है वो इस बात पर मुतफिक होगी कि इस शख्स ने जिसने हमारे बुतों को तोड़ा है हमने इसको मारना है मशवरा कर लें कि कत्ल करें कैसे क्या इसको वैसे ही मार दें या उसको जला कर मारें सारी कौम ना सारी कौम तो वो हर रिकू हो लेकिन फिर किस चीज़ पर इतफाक़ हुआ कि इसको जला दिया जाए लेकिन फाह मिनार अल्लाह ने उसको नजात दी इन नफीदा कला इस वाक्य के अंदर ईमान वालों के लिए बड़ी निशानियाँ हैं निशानियाँ क्या है कि आप देखें कि इब्राहीम सलाम और अल्लाह के रसूल की ज़िंदगी क्योंकि ये मुसलमानों के ऊपर अल्लाह के रसूल पर अल्लाह ने कुरान नाजिल किया और ये उस वक्त आयात नाजिल होती थी जब मुसलमान मुश्किल देख रहे होते और उनको बर्दाश्त कर रहे होते और जब वो बर्दाश्त कर, कर के थक जाते तो फिर अल्लाह इस तरह की आयात नाजिल करके पिछले सबका उम्म और और अम्बिया के वाक़ का कर जिक्र करते थे अब यहाँ पर आप देखें वकाल इन मत तखस तुम मंद अमदा इब्राहिम सलातम की दावत आप देखें कितने मजबूत है अपनी दावत पर कि उन्होंने आग के अंदर फेंक दिया और वहां से बचकर निकले और निकलते सार फिर दावत का काम शुरू कर दिया उसी कौम को क्या कह रहे हैं इन्ना तखस तुम मिंदून लोगों सिर्फ अल्लाह की इबादत करो यानी पूरी कौम ने उनको जलाने की कोशिश की अल्लाह ने जब बचा लिया और आप देखें जहां इब्राहिम सलात का मजबूत जहन पता चलता है उसके साथ उनकी कौम की बदबखती देखें कि नज़र भी आ रहा है कि अल्लाह ने इस शख्स को इस इतनी बड़ी आग से बचा लिया है ये हो सकता साची कह रहा हो ठीक है ना यार साची कह रहा हो थोड़ी हमें तहकीक ही कर लेनी चाहिए लेकिन इतना सब कुछ देखने के बावजूद और इब्राहिम सलाम की दोबारा दावत के बावजूद भी क्या हुआ यूमल कियाब्राहीम सलाम ने बड़ी तफसील से समझाया आग के निक, आग के अंदर से निकलने के बाद कि भई ये दुनिया की जिंदगी है ये तुम्हारी आपस की मोहब्बतें सारी क्यामत के दिन ख़त्म हो जाएंगी और क़ियामत के दिन जिनको आप समझ रहे हैं कि यह हमें बचाएँगे ये वहाँ आपके ऊपर लानतें करेंगे अब यह सारी बातें सुनकर क्या हुआ फ आमनूत एक शख्स पूरी कौम से सिर्फ ईमान लेकर आए सिर्फ एक ये अल्लाह के रसूल को अल्लाह ताला बता रहे हैं कि आपके ऊपर तो मुश्किल अभी बहुत थोड़ी हैं नू अ सलातूसम की कौम में से तो चलो फिर भी चंद लोग थे इब्राहिम सलातूसलम जो आपके जदमजद हैं और जिनको ये मुशरक अपना जद्द अमजद मानते हैं अपनी नस्बत उनकी तरफ करना फख्र समझते हैं उनके ऊपर भी एक शख्स सिर्फ ईमान लेकर आया पूरी कौम में से और वो थे लूत अल्लाह ने उनको नबी बना दियातरबी फिर सलाम ने कहा मैं अल्लाह के लिए हिजरत करूंगा इन्नाजीज़ुल्हाकूब जब आग से निकल गए उसके बाद फिर इब्राहीमत कारूज का ठीक है वो जमाना शुरू हुआ फिर अल्लाह ने जो है ना उनका मुकाम और मरतबा बढ़ाया फिर उनको खुशियाँ नसीब के अल्लाह ने की यानी पहले उनकी कोई भी बात नहीं सुनता था हत्ता कि उनके घर वाले भी मुखालिफ थे फिर अल्लाह ने क्या किया उनको रहने के लिए जगह मुयसर नहीं थी अल्लाह ने क्या किया उन्होंने वहाँ से हिजरत की अल्लाह ने फ़लस्तीन की ज़मीन उनको दी अल्लाह ने उनको बेटे अता किए बेटों को नबी बनाया और उन्हीं में से आगे नस्ल चलाई और लड़ी चली अम्बिया की और फिर अल्लाह ने मालो दौलत भी दिया जिसका एक जो दलील नज़र आती है कि जब वो फरिश्ते आए हैं तो क्या लेकर आए उनके लिए बछड़ा थोड़ी सी देर में तो ये बछड़े और ये जानवर जिबा करके कौन खिलाता है जिसके पास हो जिसको अल्लाह ने दिया हो ऐसे तो थोड़ी एक तो होता है ना ख़ास कोई मेहमान आए हैं तो आप उसके लिए बना कर लाएं अजनबी जिसका पता भी नहीं कौन है उनके लिए वो जानवर जिबा करके ले आएँ यानी अल्लाह ने फिर माल दिया उनको तो ये इब्राहीम सलातम को फिर अल्लाह ने जो है बड़े अरूज अता किए वह बना लहू इसहाक व याकूब अल्लाह ने इसहाक़ और याकूब उनको दिए व जानना फ़ी जर्रिय नबूवा फिर उनकी औलाद में अल्लाह ने नब्त बनाई वल किताब व आती ना हो अजरू फिर दुनिया अल्लाह ने उनको उनका अजर दुनिया में दे दिया आखरत में तो जो मिलेगा वो अलग दुनिया में ही दे दिया ये क्या है ये अल्लाह के रसूल को बताया जा रहा है कि अगर अगरचे इब्राहीम ने मुश्किल बहुत बर्दाश्त की लेकिन अल्लाह ने फिर उसका सिला भी उनको दिया और सिले सिर्फ़ आख़रत में नहीं मिलते अल्लाह दुनिया में भी दे देता है व इन्नाफिल आख़िर तिलमिन साल और आख़रत में तो वो नेक लोगों के साथ हो गई दुनिया में ही अल्लाह ने उनको उनका आजर अदा कर दिया